सोलिन की बेटियां रिया और श्रिया जगी अपनी निरित्य कला और अविने से हिमांचल का नाम भारत में तो कई बार रोशन कर चुकी हैं और आज वे अपनी कला से देश वासें की दिलों पर अपनी अमिर छाप छोड़ने में कामयाब हो गई हैं आपको बता दें कि दोनों बेहने एक और जहां रास्ति स्तर के कई चैलेंज पर अपनी रित्य कला का डंका बजा चुकी हैं वहीं वह कई नामचीन सीरियल में अविने कर लाकों दरिश्कों की दिलों में घर बना चुकी हैं यही वज़ा है कि उनकी बड़ फैन फ्लोइंग और लोग प्रियतों को देखते हुए चाइना की सरकार ने उन्हें अमंतित किया है अब यह दोनों बेहने चाइना के मोस यांग शेहर में पहुंच चुकी हैं जहां उनका पहुंचने पर भब्बे स्वागत किया चाइना में दोनों बेहने ट्विंस दिवस्त में विविन की मनुकामना करते हैं नरित्य प्रतियोगिता में दोनों बेहने भारतिय संस्किती और नरित्य का परच्चे देंगी और विशब वर से आयकलाकारों को टक कर देंगी जिसके लिए वकड़ी मेहनत कर रही है और अपने जीत सुनिश्चित करने का प्रयास कर रही है इस मौके पर रिया श्रिया की माता भूमिका जगी का कहना है कि आज उने फकर है कि आज उनकी बेटियां जो देश में जानी जा रही है वह अब बिशब में सोलन का नाम रोशन कर रही है उन्होंने कहा कि बेटियां बेटों से कम नहीं होती यह उनकी दोनों बेटियों ने साबित कर उन्होंने दिश की जंता को संदीश दिया है कि बेटियां जिस क्षेतर में जाना चाहती हैं उस क्षेतर में उन्हें जाने दें वहना केबल कामया भी हासिल करेंगी बल्कि वो माता-पिता का मान भी बढ़ाएंगी मेरी दोनों बेटिया रिया जगी, श्रेया जगी को गवर्मेंट आफ चाइना के तरफ से इंटरनेशनल वर्टस ट्विन फेस्टिवल में इन्वाइट किया गया है और वो चाइना के मुझियांग सिटी में कल से डिफरेंट इवेंट्स में पार्टिस्पेट कर रही है रिया श्रेया नौर्जोन से एकलौती हैं जो इंडिया को रिप्रेजेंट करने जा रही हैं ये रिया श्रेया का सपना था कि इंटरनेशनल लेवल पर वो हिमाचल की एक पहचान बनाए इस सफर की शुरुआत हो चुकी है मेरी जुडवा बेटियां थी और उन्होंने ये साबित कर दिया कि बेटियां आज की डेट में किसी से कम नहीं ना बेटों से वो इतनी सशक्त लड़किया हैं कि उन्होंने ना सिर्फ हमारा बलके पूरे देश का नाम इंटरनेशनल लेवल पर रोशन किया तो मेरी सभी माता पिता से गुजारिश रहेगी कि बेटियां जो चाहती हैं जिस फिल्ड में जाना चाहती हैं उनको सपोर्ट करो वो आपका नाम बेटों से कम रोशन नहीं करेंगी बलके आपको पूरे संसार में एक इज़त मान दिलाएंगी